दोस्तों ये लड़की घर का काम नहीं कर रही होती है, तभी इसकी मम्मी से घर से भजा देती है। उसके बाद ये लड़की घर से भागकर एक पिंड के पास आ जाती है जो कि ताश के पत्तों से बना हुआ होता है। इस लड़की का दिमाग बहुत ज्यादा खराब होता है, इसलिए ये लड़की गुस्से में इस पिंड को टच कर देती है। उसके बाद जो इस लड़की के साथ हुआ उसे देखकर तो आप भी हैरान हो जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप ए और बी में से क्या चूज करेंगे? ए को चूज करने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में अपना प्यारा नाम जरूर बताना। दोस्तों इस लड़की के कारण ये पूरा पिंड गिर जाता है और किसी का बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है।